ଡାଉନ୍ ପେମେଣ୍ଟ ଆପଣ ଲକ୍ଷେ ଟଙ୍କା 1.5 ଲକ୍ଷ ଟଙ୍କା ଭିତରେ ଆପଣ ଡାଉନ୍ ପେମେଣ୍ଟ ଦେଲେ ଗାଡ଼ି ଇଜିଲି ଆପଣ ଫାଇନାନ୍ସ କରି ବାହାରିବେ। କହିଲେ ଭାଇ କହିଲେ ଫୋର୍ ହ୍ୱିଲ୍ ଡ୍ରାଇଭ୍ ଆପଣଙ୍କ ଅଛି, 4ଟା ଚକକୁ ତାର ପାୱାର ସବୁ ଯିବ, ଆପଣଙ୍କ ମୋବାଇଲ ମଧ୍ୟ ଚାର୍ଜ କରିପାରିବେ। ଏଠି ଆପଣ ଦେଇଦେଉଛି 2.5 ଭୋଲ୍ଟର, ଏଠି USB ବାଲା ଅଛି, ଆଉ ଏଠି ଆପଣଙ୍କ 12 ଭୋଲ୍ଟର ମଧ୍ୟ ଆଉ ଗୋଟେ ମିଳିଯାଉଛି। ଯାହା ଓଡ଼ିଶା ମାର୍କେଟକୁ ଆସିଲା ମହିନ୍ଦ୍ରାର ଜବରଦସ୍ତ ଟ୍ରାକ୍ଟର ମହିନ୍ଦ୍ରା ଓଜା 3140। ପୁରା ଏଇ ପ୍ରାଇସ୍ରେ ଏଇ ଦାମ୍ରେ ଏତେ ସାରା ଫିଚର୍ ଆଉ ଏତେ ଆପଣଙ୍କୁ ବଢ଼ିଆ ଜିନିଷ ରହିଛି, ଆଜି ଆପଣଙ୍କୁ ଭିଡ଼ିଓରେ କହିବି। ବର୍ତ୍ତମାନ ଆପଣଙ୍କ ପାଖରେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ମହିନ୍ଦ୍ରା ଓଜା 3140, ସେଥିରେ ଆପଣଙ୍କୁ 40 HP ର ଟ୍ରାକ୍ଟର ଅଛି, ଯେଉଁଟାକି ମହିନ୍ଦ୍ରା ବର୍ତ୍ତମାନ ଲଞ୍ଚ କରିଦେଇଛି ଇଣ୍ଡିଆରେ, ଆଉ ଓଡ଼ିଶା ମାର୍କେଟରେ ମଧ୍ୟ ଆମର ଆସିକି ପହଞ୍ଚି ଯାଇଛି। ସବୁଠୁ ଦମଦାର ଫିଚର ଏଥିରେ ଆପଣଙ୍କୁ, ଆପଣ ଏଠି ଜାଣିକି ଆଶ୍ଚର୍ଯ୍ୟ ହୋଇଯିବେ କି ଏଥିରେ ଆପଣଙ୍କୁ ଇନବିଲ୍ଟ GPS ମିଳିଯାଉଛି, ମାନେ ଆପଣ ଟ୍ରାକ୍ଟରର ଲୋକେସନକୁ ଟ୍ରାକ୍ କରିପାରିବେ। ଏତେ ବ୍ୟତୀତ ଚାଷୀ ଭାଇ ଯେଉଁମାନେ କି ଘଣ୍ଟା ଘଣ୍ଟା ଧରି ଚାଷରେ ଆପଣଙ୍କର ବିଲରେ ଚାଷ କରୁଛନ୍ତି, ସେମାନଙ୍କ ପାଇଁକା ବର୍ତ୍ତମାନ ମହିନ୍ଦ୍ରା ମଧ୍ୟ ଭଲସେ କେୟାର ରଖିଛି, ଏବଂ ସେଥିପାଇଁ ଗୋଟେ ବଢ଼ିଆ ସିଟ୍ ଦେଇଛି, ଯାହାଫଳରେ ଆପଣ ଘଣ୍ଟା ଘଣ୍ଟା ଧରି ଯେତେ ବି ଚାଷ କରନ୍ତୁ ଆପଣଙ୍କ ପିଠି ଫିଠି ଦରଜ ହେବନି, ଏକଦମ ଆରାମସେ ଆଉ ଏକଦମ କାର୍ ପରି ଆପଣଙ୍କୁ ସବୁ ଏଥିରେ ଅଟୋମେଟିକ୍ ଫିଚର୍ ମିଳିଯାଉଛି, ଯାହାକି ଆପଣଙ୍କ ସବୁ କାମକୁ ଚୁଟକିରେ ହାତ ପାହାନ୍ତାରେ କରିଦେବ, ମାନେ ଆପଣଙ୍କ ସେପଟେ ମଧ୍ୟ ସୁଇଚ୍ ଅଛି, ଏପଟେ ସୁଇଚ୍ ଅଛି, ଆପଣଙ୍କ ଓହ୍ଲେଇବାକୁ ତଳକୁ ପଡ଼ିବନି କିଛି ବି ଚେକ୍ କରିବା ପାଇଁ, ଡାଇରେକ୍ଟ ଗୋଟେ ସୁଇଚ୍ ମାରିଲେ ଆପଣଙ୍କ ଫଙ୍କସନ୍ ଚେଞ୍ଜ ହୋଇଯିବ। ଟ୍ରାକ୍ଟର ବିଷୟରେ ଆଜିର ଭିଡ଼ିଓରେ ଆମେ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ରୂପେ ଜାଣିବା ମହିନ୍ଦ୍ରା ଓଜା 3140 କ'ଣ ରହିଛି ଖାସ୍। ନମସ୍କାର ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଆମେ ଆଜି ଆସିକି ପହଞ୍ଚିଯାଇଛୁ ବାଲେଶ୍ୱର ଶୁଭମ ଏଣ୍ଟରପ୍ରାଇଜେସ୍ ଯେଉଁ ମହିନ୍ଦ୍ରା ଶୋରୁମ୍ ଅଛି। ଏଠି ଆପଣଙ୍କ ମହିନ୍ଦ୍ରା ଓଜା 3140 ବିଷୟରେ 2 ଜଣ ଅଛନ୍ତି ଆମର ଷ୍ଟାଫ୍, ସେ ଆପଣଙ୍କୁ ଡିଟେଲ୍ସ କହିବେ। ତେବେ ଭାଇ ଆପଣ ଫାଷ୍ଟ ନାଁଟା କୁହନ୍ତୁ। ସପନ କୁମାର ପାଇକରାଇ। ଆର ଆପଣଙ୍କ ନାମ? ରଞ୍ଜିତ କୁମାର। ଦେଖନ୍ତୁ ଏ ଭାଇ ଜଣକ ଆମର ହିନ୍ଦୀ ଟିକେ ବୁଝନ୍ତି, ଓଡ଼ିଆ ଟିକେ ବୁଝିବାର ଅସୁବିଧା, ତେଣୁ ତାଙ୍କୁ ହିନ୍ଦୀରେ ପଚାରେ। ଆମର ଏଠି ମୋତେ ଭାଇ ଅଛି, ସବୁ ମିକ୍ସ ଆଜି ଆପଣ ପ୍ରଥମ କହିଦେଉଛି। ଆଉ ପ୍ରଥମେ ଭାଇ ଆମର କୁହନ୍ତୁ, ଏଇ ଯେଉଁ ଆପଣ ଶୋରୁମ୍ ଅଛି, ଲୋକେସନ୍ଟା ଟିକେ କହିଦେବେ। ବାମପଦା ବାଲେଶ୍ୱର। ତେବେ ଏଠି ଆପଣ ଗୁଗୁଲ୍ ମ୍ୟାପ୍ରେ ମଧ୍ୟ ମାରିଲେ ଆସିପାରିବ। ଆଉ ଆପଣ ଯଦି କହିବେ ଏଇ ଯେଉଁ ଶୋରୁମ୍ଟା ଭାଇ କେତେ ଦିନ ହବ ହେଇଗଲାଣି? 2 ବର୍ଷ ଖଣ୍ଡେ ହେଲା। 2 ବର୍ଷ ହେଇଗଲାଣି। ଆଉ ଅବିକା ଆପଣ ଯଦି କହିବେ ଯେଉଁ ମହିନ୍ଦ୍ରା ଓଜା 3140 ଅଛି, ଆଜି ଆପଣ କେତେ ଦିନ ହବ ଆସିଲାଣି ତଥାପି ଶୋରୁମ୍କୁ? ଶୋରୁମ୍କୁ ଆସିଲାନି 15 ଦିନ ହେଲାଣି। 15 ଦିନ ହେଲା ଆସିଲାଣି। ଆପଣ ତ ମହିନ୍ଦ୍ରାରୁ ବି ଆଗରୁ ବହୁତ ଟ୍ରାକ୍ଟର ଥିବ, ଆପଣ ବହୁତ କଷ୍ଟମର ନେଇଥିବେ, ବର୍ତ୍ତମାନ ସେ ଟ୍ରାକ୍ଟର କମ୍ପେୟାର କରିବେ ଆଉ ଏ ଟ୍ରାକ୍ଟର ଯଦି କମ୍ପେୟାର କରିବେ, କ'ଣ ମାନେ ଖାସ୍ ଜିନିଷ ରହୁଛି ଯେଉଁଟା ଆପଣ ନିଜେ ଦେଖିଛନ୍ତି? ଦେଖିଏ ଇସମେ କିଆ ହେ କି ଟେକ୍ନୋଲୋଜି ଚେଞ୍ଜ କରି ଦିଆ ହେ ଠିକ୍ ହେ। ପହିଲା ଇସକା ସିରିଜ୍ ହେ, ସିରିଜ୍ ଆପକା 3140 ଆତା ହେ, ଏ 40 HP ମେ ଆତା ହେ, ଏ 45 HP କା କାମ କରତା ହେ ଠିକ୍ ହେ। ଇସକୋ ଇଞ୍ଜିନ ଛୋଡ଼ କେ ଆପକା କ୍ଲୋଜ୍ ସେ ଲେକେ ପିଛେ ଆପକା ଡିଫେନ୍ସିଆଲ ତକ, ହାଇଡ୍ରୋଲିକ ତକ ଇସକୋ ଇଲେକ୍ଟ୍ରିକ ହୁଆ ହେ ଠିକ୍ ହେ, ଅଟୋ ଇଲେକ୍ଟ୍ରିକ ମେ ଚଲତା ହେ ଠିକ୍ ହେ। ତ ବହୁତ ସାରା ଚିଜ ଚେଞ୍ଜ ହୁଆ ହେ, ଔର ଉସକେ ବାଦ ମେ ଆପ ଜୈସେ କି ଗାଡ଼ି ଡାଏଁ ମୋଡ଼େଙ୍ଗେ ତ ଉସକୋ ହାଇଡ୍ରୋଲିକ ଲିଫ୍ଟିଂ ହୋଗା ଠିକ୍ ହେ, ବାଏଁ ମୋଡ଼େଗା ତ ଲିଫ୍ଟିଂ ହେବ ହାଇଡ୍ରୋଲିକ, ଓ ଡ୍ରାଇଭରକୁ ଆପକୁ ଅପରେଟିଂ ନେଇ କରନା ପଡ଼େଗା, ଅଟୋ ଲିଫ୍ଟିଂ ହେ ଓହାଁ ପର ହେ ଠିକ୍ ହେ। ଅର୍ ଡାଏଁ ମୋଡ଼େଗେ ତ ଡାଏଁ ତରଫ ବ୍ରେକ୍ ଲଗ ଯାଏଗା, ଫିର ବାଏଁ ମୋଡ଼େଗେ ତ ବାଏଁ ତରଫ ବ୍ରେକ୍ ବି ଉସକା ଲଗ ଯାତା ହେ। PTO ଆପକୋ ସେନ୍ସର ମେ ଚଲତା ହେ ଠିକ୍ ହେ, ଅଟୋ PTO ହେ ଠିକ୍ ହେ। ଆପକା ଯେଉଁ ଗିୟର ବକ୍ସ ଯେଉଁ ଦିଆ ହେ, ସିଙ୍କ୍ରୋମକ୍ସ ଗିୟର ବକ୍ସ ହେ ଠିକ୍ ହେ। ଅର୍ ଇସକା କ୍ଲୋଜ୍ ଯେଉଁ ହୋତା ହେ ନା, ଆପକା ଦୁସରା ଗାଡ଼ି ମେ ଡ୍ରାଇଭ ମେ ଚଲତା ହେ, ଏ କ୍ଲୋଜ୍ ପୁରା ଆପକା ଲୁବ୍ରିକେସନ ମେ ଚଲତା ହେ ଠିକ୍ ହେ। ତେବେ ଆମେ ଟ୍ରାକ୍ଟର ପାଖକୁ ମଧ୍ୟ ଆସିବା, ତାର କ'ଣ କ'ଣ ଫିଚର ଅଛି ସେଇଟା ମଧ୍ୟ ଟିକେ କ୍ଲୋଜ୍ ଅପ୍ ସର୍ଟ ନେବାକୁ ଚେଷ୍ଟା କରିବା। ଏଠି ଆପଣ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ତା'ର ଯେଉଁ ଡିସପ୍ଲେ ଅଛି, ସେପଟ ଯେଉଁଟା ସୁଇଚ୍ ଅଛି, ଯେଉଁ ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋନିକ୍ ସୁଇଚ୍ ଅଛି, ବହୁତ ତା'ର ଫଙ୍କସନ୍ ଥିବ, ସେଇଟା ପାଖକୁ ଯିବା, ସେଇଟା ଆପଣଙ୍କୁ କହିବା ଯେ ଏଇ ଯେଉଁ ସବୁ ସୁଇଚ୍ ଅଛି କ'ଣ କ'ଣ ସବୁ କାମ କରିବ। ତ ମହିନ୍ଦ୍ରା ଓଜା 3140 ବହୁତ ଯଦି କହିବା ଆଡ଼ଭାନ୍ସ ଟେକ୍ନୋଲୋଜି ଦେଇଛି। ତ ଭାଇ ଇସକା ପହିଲେ ପାୱାର ବତା, କିତନା HP କା ହେ? ଏ ଦେଖେ, ଏ 3140 ମହିନ୍ଦ୍ରା କା ଓଝା ଯେଉଁ ହେ, 40 HP କା ଗାଡ଼ି ହେ ଠିକ୍ ହେ। लेकिन ये कैटेगरी आपका 45 HP का हिसाब से चलेगा ये ठीक है। और अगर इसके गियर के बारे में बात करें, रिवर्स फॉरवर्ड भी मिल जाएगा ठीक है। आपका इधर गाड़ी गियर आपका जितना नंबर में भी रहेगा, आपको रिवर्स मार देंगे तो रिवर्स में ही 4 नंबर में ही जाएगा ठीक है। आगे लेना तो उसको फॉरवर्ड मारना आगे, और बार बार आपको क्लोज यूज नहीं करना पड़ेगा। ଆଉ ଏଇ ଯେଉଁ ଟ୍ରାକ୍ଟର ଆମର ଯଦି କହିବା, ଗୋଟେ ଖାସ୍ ଜିନିଷ ହେଉଛି ଯେ ଆପଣଙ୍କୁ ଏଥିରେ GPS ଇନବିଲ୍ଟ ନାଭିଗେସନ୍ ସିଷ୍ଟମ୍ ମିଳିଯିବ। ଆଉ ଗୋଟେ ଯେଉଁ ଭାଇ ଆମର ଇସ୍କା ଫୁଏଲ୍ ମନିଟରିଂ ସିଷ୍ଟମ୍, ଉସ୍କେ ବାରେ ମେ ଥୋଡ଼ା ବତାଇଏ। ହୁଏଲ୍ ସାର୍ ଯେଉଁ ହୋତା ହେ ଆପକା
आपका जो ये थ्री सिलेंडर गाड़ी है, ठीक है, और इसका फ्यूल जो होता है, आपका जो पोल्यूशन जो होता है उसके लिए भी ये हुआ है, ठीक है। तो वो जो पिस्टन के ऊपर जो फ्यूल जो जाएगा वो पूरा एकदम जल जाएगा। आपका माइलेज का भी कोई दिक्कत नहीं है, माइलेज दूसरा गाड़ी से अच्छा माइलेज इसमें आता है। कितना माइलेज देगा ये आपको? अभी तो फील्ड में चला नहीं है, दूसरा गाड़ी से कम आपका 1.5 लीटर का सेव आएगा इसमें। तो एटी जो स्विच अच्छे स्विचेस विषय मध्ये टिके जान देबा भाई को, जेहेतु ज्ञान अच्छी तो भाई ये जो स्विचेस है इसके बारे में थोड़ा हमको बता दीजिए। देखिए सर, ये सब आपका जो हाइड्रोलिक सिस्टम जो चलाना है, ठीक है, आप अगर नॉर्मल में भी चलाना है तो इसमें आप चला सकते हैं, जैसे दूसरा गाड़ी है। और इसमें इलेक्ट्रिक पावर है देने से आपका जो ऑफ है डीसी है, ठीक है, इसको आप कंट्रोल करना है, ठीक है। इसी को कंट्रोल करने से ये जो हाई लो में चलेगा, ये स्पीड में जाएगा, ठीक है। ये सब दाएं बाएं जाने के लिए सब है, ठीक है। वो जैसा ऑपरेटिंग करेंगे, स्विच जैसे दबाएंगे तो उसी हिसाब से वो ऑपरेटिंग करेगा वो। और ये वाला ये पीसी डीसी लीवर है। मान लीजिए कोई ड्राइवर होता है कि थोड़ा पढ़े लिखे नहीं है, उसको समझदार नहीं है, ठीक है, उसमें क्या होता है, ये ऑटो में उसको नहीं चलाना है, वो जैसे प्लेन गाड़ी चलाता है उसी हिसाब से वो चला सकता है, मैनुअल में चलाएगा वो। इसलिए कंपनी दोनों टाइप का दिया है। देखिए ऑटोमेटिक आपको मैक्सिमम जिनस मिल जाए, हाथ पांतरे जो कह जिस महिंद्रा उज्जा 31-40 अच्छी। और एक बात बताइए, इसका जो टैंक का कैपेसिटी है अगर बोलेंगे तो कितना है टैंक का कैपेसिटी? टैंक का कैपेसिटी आपका आ जाएगा आपको 50 लीटर का। 50 लीटर। और ये आपने जो इलेक्ट्रॉनिक स्विच अभी यहाँ पे देख रहे हैं, महिंद्रा के अलग कोई मॉडल पे भी दिया है या ये पहली बार? नहीं नहीं सर, महिंद्रा में नहीं दिया है, ओझा में ही आया है, महिंद्रा में किसी में नहीं आया है। अभी कंपनी 40 से ये आपका 20 से एक्चुअली 40 तक हो गया है ऑलरेडी, ठीक है। तो कंपनी 60-50 भी आएगा, उस टाइम आपको इससे इंजन भी CRD का आ जाएगा। तो इसको क्या हम स्टार्टिंग मॉडल बोल सकते हो? ओझा का जो 40 HP का है, ये स्टार्टिंग मॉडल होगा क्या? नहीं सर, वो 20 HP से है। 20 HP का है तो ये मिडिल में है। हाँ, ये 40 वाला। हाँ, 40 वाला। तेरे जमी आप भाई कहते 20 HP 30 HP आ 40 अधिक आस 50 HP 60 HP। तो इसमें और एक बात मैं आपसे पूछना चाहूँगा, इसमें यूरिया डलेगा या फिर क्या है इसका? नहीं नहीं सर, ऐसा कुछ नहीं है, इसमें यूरिया नहीं है। नॉर्मल आपका जैसे इंजन हमारा जो कूलेंट में चलता है, ठीक है, उसी हिसाब से चलता है, जो आपका दूसरा गाड़ी चलता है उसी हिसाब में चलता है, वो सब नहीं है इसमें। आउ गोटे मध्य आपको जिनस कहीदे आमर जब हम कुछ भी चीज़ें इसमें मतलब लगाते हैं तो इसमें कौन सा सिस्टम है कि एकदम सही तरीके से और सही जगह ये इसको लगाएगा? उसके लिए पीछे आपका है उसका यहाँ जो बटन वगैरह है इसको ऑन कर देना है और पीछे चले जाना है, ठीक है। पीछे आपको मडगढ़ का पास एक फेंडर में स्विच दिया हुआ है। ड्राइवर किसी को दूसरा आदमी को जरूरत नहीं है जी, आपका पीछे का कोई या रोटावेटर हो कुछ सामान लगाना है तो खुद अकेला ही लगा सकता है उसको। आप जानते हो जितने आप जेकोसी जिनस बिहन फास्ट लगातु आप जो अच्छी सैजटा एपट सपट हो जाए, गोटे धाड़ी रोला बेलू आग धाड़ा अबेगे जाए, कि आप गोटे टेक्नोलोजी मिलूँ जहाँफल 0.3 किलोमीटर पर आवर स्पीड आप गाड़ी चलो एकदम प्रिसीसन, मैंने आप जो जगह लगे चाहूँगी आपको से हिसाब से हम। तो इसमें जो आपका PTO सब लगेगा और ये ऑटोमेटिक उसका कैसा होगा प्रोसेस? PTO जो होता है दूसरा गाड़ी में PTO के लिए लीवर दिया होता है, उसी में चलता है। ये क्या है, ऑटो है, इलेक्ट्रिक है, ठीक है, इसीलिए ये स्विच दिया हुआ है, ठीक है। और इसको आप ऐसा घुमाएंगे, ऐसा दबा के घुमाएंगे तो PTO में पावर गया है तो वहाँ 540 वही लीवर दिया है, 540 ई, उसको आप जो पोजिशन में देंगे वो उसी हिसाब से वो काम करेगा, इलेक्ट्रिक में होता है। अगर इसी को आप ऑन करके रखेंगे तो गाड़ी आपका स्टार्ट करने के बाद स्टार्ट नहीं होगा, इलेक्ट्रिक आइटम सब बंद करना है फिर गाड़ी स्टार्ट होगा। इसमें आपको दिया है एक PTO के लिए दिया है, एक न्यूट्रल के लिए दिया है, ये दो ग्रीन लाइट जलना चाहिए तब जाके गाड़ी स्टार्ट होगा, नहीं तो गाड़ी स्टार्ट नहीं होगा। तो आप गोटे जिन जाना सब मेन जिस जो जे चाषी भाई ट्राक्टर चलाऊँ दिन सारा से परिश्रम करते बर्तमान इसका जो सीट के बारे में बोलेंगे, इसका सीट में कितना देर तक एक मतलब एक फार्मर बैठ के काम कर सकता है, उसको कोई तकलीफ नहीं होगा? इसका सीट जो दिया है आपका जैसे कि इतना कंफर्टेबल है, आप पीछे भी उसको ले सकते हैं, आगे भी ले सकते हैं। और सीट को ऐसा बनाया गया कि जैसे कि कमर अटक जाता है, कोई भी 7-8 घंटा काम करने के बाद उसके बाद उसको और चलाने का मन नहीं करता है। ये गाड़ी क्या है कि सब पावर में चलता है, आपको गियर जैसे चलाएंगे, जैसे कि बड़ा आपका 4-wheel गाड़ी चलाएंगे ऐसा इसका शिफ्टिंग है, क्लोज हार्ड नहीं है, ब्रेक हार्ड नहीं है, तो आप उसी हिसाब से उसको चला सकते हैं।
और उसके बाद ये जो आपका ऑरेंज और येलो दिया है उसके बारे में थोड़ा बताइए, वो स्विचेस से हम क्या कर सकते हैं ट्रैक्टर के? जो ऑरेंज जो दिया है वो आपका न्यूट्रल है, हाई लो मीडियम है, जैसे दूसरा गाड़ी में है। इसी को क्या किया है, आपको लीवर जैसा दे दिया है, उसके बाद में बीच में न्यूट्रल है, इधर हाई है, उधर लो है, उधर सी जो लिखा है वो आपका आपका मीडियम गियर में चलेगा। अगर इसको एक ही टाइम में हम रन करेंगे कंटिन्यूस कितना देर तक ये चलेगा बिना मतलब कोई भी इंजन पे या ट्रैक्टर पे इफेक्ट पड़े, कितना टाइम हम चला सकते हैं इसको? आप ऐसा नहीं है, ट्रैक्टर को आप जितना टाइम हो आपका फ्यूल जितना टाइम है उसको आप चला सकते हैं। इंजन बहुत सारे ट्रैक्टर में क्या? नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है, ये आपका जो इसका कूलेंट सिस्टम जो दिया है, आप सोच सकते हैं कि इसका ज़्यादा गर्म हो जाएगा, हीट हो जाएगा तो गाड़ी नहीं चलेगा, तो इसमें ऐसा कुछ नहीं है। इसमें आपका कूलेंट जो देता है कंपनी वाला कूलेंट डालता है, इसलिए ये गाड़ी ओवरहीट नहीं होगा। आप चाहे तो पूरा एकदम चला सकते हैं, जितना टाइम डबल ड्राइवर लगा सके कि चला भी सकते हैं। ভাই যেমনি কহিলে মহিন্দ্রা উজ্জ্বল যে 3140 হচ্ছে এত জিনিস ভাই আমার টেকনিক্যাল স্পেসিফিকেশন কহিলে তো ভাই খালি কুহতু যে আমার আদির ফাইন্যান্স হব? ফাইন্যান্স হব, ইজিলি ফাইন্যান্স হয়ে পারিব, সব ব্যাঙ্ক যেভাবে দেখুন যে আমার নর্মাল গাড়ি যেমন ফাইন্যান্স হচ্ছে সেমি এ গাড়ি ফাইন্যান্স ইজিলি হয়ে পারিব, সব ফাইন্যান্স অনেক এতে সব ফাইন্যান্স পাই অ্যাভেলেবল আছে এতে। আর আমার যেন ভাই মহিন্দ্রা ফাইন্যান্স এতে বি হব? ইজিলি মহিন্দ্রা ফাইন্যান্স বি এতে হচ্ছে। মত খালি কিন্তু আমাদের ট্রাক্টর প্রাইস হচ্ছে বহুত চাষী ভাই আমরা জানি জানি যে মহিন্দ্রা আমার ওজা 3140 প্রাইসিং বর্তমান কত রয়েছে? যার প্রাইস আমার অছি 860। আর ভাই কতটা মডেল রয়েছে এতে? মডেল আমার পাখে গোটে মডেল আসিছে, আর আসছে 3120 আসছে 3140, এমনি তো আমার ঝিরে আহরি গোটে দুইটা মডেল অছি যাকে এখন আমার পাখে আসিনি, এবে আমার পাখে 3140 মডেল আসছে, আর প্রাইস অছি 860। 860,000 টাকা। আর আমার ফাইন্যান্স যদি জন ভাই করুছি তো যে ইন্টারেস্ট রেট লোক ইন্টারেস্ট মিনিমাম আপনার 8.5 রু 9 মিনিমাম ইন্টারেস্ট 9 ম্যাক্সিমাম ডিপেন্ডেবল সিভিল স্কোর তো 9-10 ভিতরে আপনার ইন্টারেস্ট রেট আসবে। আমার যে আছে কত ভাই ডাউন পেমেন্ট যদি জন দৌছি যেহেতু আপনার এত সারা ট্রাক্টর মধ্যে বিক্রি নেই এই যার ডাউন পেমেন্ট আপনার 100,000 1.5 লক্ষ টাকা ভিতরে আপনার ডাউন পেমেন্ট দেলে গাড়ি ইজিলি আপনার ফাইন্যান্স করে বাহির। আর যেহেতু ভাই নূয়া ট্রাক্টর দৌছি আপনার কিছু বুকিং অছি না ডাইরেক্ট লোক আসি শোরুম দেখি নিবে? ডাইরেক্ট লোক আসি শোরুম যাই দেখি কি আসিকে নেই পারিবে কি বুকিং বি দেই পারিবে, বুকিং দের কারণে লিমিটেড স্টক অছি, যদি কেউ জন চাইব যে মোর গাড়ি নবার অছি তো সে অ্যাডভান্স বুকিং দেখি নেই বি পারিবো, ডাইরেক্ট আসিকে নেই বি পারিবে, সেতে কিছু ইস্যু নাই। অবশ্য যদি আপনার জন আসিকি মানে কিনি আউছন কিনি পারিবে আপনার শুভ মেটার রেজিস্ট্রেশন? আজ্ঞা শুভ মেটার রেজিস্ট্রেশন আরামসে কিনি পারিবে। তো ভাই ইসমে যে মহিন্দ্রা 3140 ওজা হয় ইসমে কি কি অ্যাটাচমেন্ট হাম লে সকতে হ্যায়? आपको जो रोटावेटर तो चला सकते हैं, रोटावेटर आपका 6.5 फुट का रोटावेटर चला सकेंगे, और खींचने वाला जो स्प्रिंग नंगल है उसको आप लगा सकते हैं, जो नॉर्मल ट्रैक्टर में जो डाला चलता है 80 या 100 फुट का वो भी आप खींच सकते हैं, ठीक है। इसमें आपको जो धान रुपई वाला जो ये होता है वो भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। और जो गार्डन वगैरह में इसको मशीन लगा के स्प्रे भी कर सकते हैं, ठीक है, ये सब चीज़ आप कुछ कर सकते हैं इसमें। तो ये जो है हमारा सूखा मिट्टी और गीला मिट्टी किसमें ये बढ़िया परफॉर्म करता है? होल्डिंग में तो ये अच्छा काम करेगा, ठीक है। तो उसके बाद में सूखा में तो कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि इसका ग्राउंड क्लियरेंस बहुत है। अब जो गाड़ी देखते हैं दूसरा वाला जो गाड़ी है वही गाड़ी से इसके ग्राउंड क्लियरेंस ज़्यादा है, ठीक है। हमारा जो 50 585 गाड़ी है उसी का ग्राउंड क्लियरेंस जो है इससे उससे ज़्यादा है, तो आप सूखा में तो ईजी में चलेगा। ये 4-व्हील ड्राइव गाड़ी है, और इसका सर एक चीज़ है आपका 2 व्हील इसका नहीं है, 20 से 40 तक अभी कंपनी बना चुका है, सब 4 व्हील गाड़ी है, तो किचन में भी आप इसको चला सकते हैं। कहते भाई कहते 4-व्हील ड्राइव आपको अच्छे 4 चक को तार पार सब जीव, आमर जो भाई लाइट आस लाइट उपरूरी आस जो लाइट आस लाइट केमी कौन आप सब प्रोजेक्टर लैंप है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि आपको दूसरा गाड़ी में देखिए एक एक लाइट दे दिया है, और इसमें 4 लाइट है, ठीक है। आपको हेड डिपर के लिए 2-2 मिल जाएगा, ठीक है। और ऊपर से ये जब चाबी बंद कर देंगे ना तो ये जो खेती में अगर गाड़ी कोई रोड में रख के जाएगा रास्ता तक जाएगा उसको दिखाई देगा, लाइट उतना तक बंद नहीं हुआ, सेंसर लगा हुआ है इसमें। सिलिंडर कथा कह आपको 3टा सिलिंडर मिल जाए, टॉर्क कितने अच्छे आपको 133 NM टॉर्क अच्छी, आपको पावर स्टीयरिंग मिल जाए, जो मैक्सिमम पीटीओ कह के पावर जा 26 किलोवाट्र पावर जाऊँगी, आउ कौन कौन सब एडवांस फीचर अच्छी मुझे आपको कहीदेगी। एटी आपको मिल जाए ईपीटीओ, तापर आसला जे आपन ऑटो पीटीओ ऑन ऑफ माने आपन पीटीओ जो अच्छी ऑटोमेटिकली ऑन ऑफ हो जीवो,
आपण आसी ऑटो वन साइड ब्रेक आपण ये देखिपे जो ब्रेक अच्छे ऑटो वन साइड मानते गोटे साइड आप ऑटोमेटिक ही रही आप स्टीयरिंग आउ ब्रेक को मैनेज कर असुविधा होगा असुविधा हम ना ये क्रिपर रही जाकर पूरा प्रिसीसन आप क्रिपर रोक जोटा कि आपको 0.3 किलोमीटर स्पीड्रे चलो आप ती रोचे एकदम प्रिसीसन ठीक जगह आप ती र तापर आप जीपीएस ट्रे जमी कहते हैं आपको मोबाइल जेकोसी जगह आप ट्राक्टर कौटी अच्छी आप लाइव ट्राक करेंगे मैक्सीम जब देखिए ए सेगमेंट एमती फिचर कौ थे भी मैक्सीम जगार नापर आप डीजेल को मॉनिटरिंग करेंगे आप जो फ्यूल गज सेंसर अच्छी से मॉनिटरिंग करें देखते आपड़ी चाहिए आप मोबाइल चार्ज करेंगे ये आपदे 2.5 वोल्टर ये यूएसबी वाला अच्छी आठ आप 12 वोल्टर आउटे मिल जाऊँगी जहाँफल आप किसी असुविधा होनी आपण मान चाहूँगी तेरे ये आपड़ी पाफा रखी खरा दिन अधिक समय चाष कर रखिपर हर्न कथा देखद हर्न केवर हो शुणीपे के साउंड हो मैक्सीम शोरूम भितर हो बाहर ओरिजिनल पावर शुणा पड़ो एटी जो आम देखिपे फ्रंट डिजाइन होती आपको प्रोजेक्टर हालोजिन मिल जाऊँगी भितर आप फ्रंट्रे आप बैटेरी देखिपे टायर आप देखते आज डीआरएल जमी आप कार खास कर गोटे देखते महिंद्रा उजा 3140 गोटे एमती ट्राक्टर आप कार सब फिचर अटोमेटिक थाए सेमती आप बहुत ही फिचर अटोमेटिक देती लाइट आप डीआरएल अच्छे लाइट देखते 1, 2, 3 गोटे हेड अच्छे आप डिपर अच्छे ये आप डीआरएल लाइट रोचे महिंद्रा लोगो आगे रोचे पूरा रेड कलर आप देखिए रेड और ग्रे कलर डिजाइन जब देखिए एकदम दमदार आपण अच्छी क्वालिटी आप जो आसिक शोरूम देखुं भिजिट करेंगे केमती क्वालिटी अच्छी तेज आप जो गाड़ी अच्छी आप जानते हैं आपको 4x4 मिल जाए टायर देखिए बहुत ही बड़ साइज होती आज जब आम देखा ग्राउंड क्लीयरेंस बहुत ही बढ़िया अच्छी बहुत एत हाइट अच्छी आपड़ी कौन सी जगह फसी जाऊँगी आपको असुविधा हेनी इटे आपको रहा आपड़ी ग्राब रेल धरले आराम से ये आप गोड़ रखिके गोटे झटके ट्राक्टर आप बसपारे आज बसवे जो सीट डिजाइन मुझे किसटा देखे देख जो बस आप जिते व्वेट होता है कहीं मो व्वेट मन कर 110 के जी 107 108 के जी आराम से एकदम बसले सीट आपर आग पछ हो पार बर्तमान आप देखिपे आम शुभम एंटरप्राइजेस बालेश्वर से बर्तमान सुटिंग चलता है महिंद्रा ओजा 3140 विषय में आप डिटेल्स गोटे ओवरव्यू देखिले बिलर केमती कम करमी मेन जगह कम करें देखा चेस्ट कर भाई को बहुत बहुत धन्यवाद आप नाक चाहते आप महिंद्रा डिलरशिप जाए जो बालेश्वर अच्छे ये आप शुभम एंटरप्राइजेस भिजिट करेंगे से पर्यटन आगे आप नुआ नुआ भिडियो नहीं आसपी चैनल को देखो सब्सक्राइब करूँ आ कमेंट करूँ ट्रैक्टर विषय में आपको कौन जिनसे भल लगी से पर्यटन आम समस्ते रही नमस्कार।